तो यार काफ़ी दिन हो गए हमने लव बर्ड को मटकी और नेस्टिंग बॉक्स लगा के दिया हुआ है, मगर यार इन्होंने अभी तक अंडे नहीं दिए। हालांकि इन्होंने पहले यार ब्रीड करना स्टार्ट कर दिया था, तभी मैंने ना देख के नेस्टिंग मटेरियल लगाया था इनका। तो यार अभी ना हमारी जो सी डकी है वो अलग केज में है और इनका अलग केज में मैंने खुद ही किया, क्योंकि यार मुझे लगता है इन्होंने अभी देना है अंडा। तो यार इसके जो अंडे हैं ना वो खा जाते हैं सुल्तान। हमारे पास दोनों ही फीमेल है और दोनों ही यार अंडे देती हैं, मगर हम ना उठा नहीं पाते। सुल्तान ने ना मुर्गियों के भी अंडे खा जाता है और डकी गाय के भी। और माशाल्लाह यार इधर देखो हमारा छोटा सुल्तान, देखो माशाल्लाह कितना बड़ा हो गया। एक दिन इसने भी यार बड़े सुल्तान की तरह बन जाना, बहुत प्यारा लगेगा यार ये दोनों।